अब हम देखते हैं कि कुरान मजीद में आसमान के बारे में क्या आया आपके पास सबसे पहले आयत होगी अल हिजर 15 उसकी 87 सेवन आयत वलकत आय तयीना का सब अमिनमसानी अजीम तहकीक हमने तुझे दुराए से साथ दिए और अजीम कुरान पढ़ाई दी अब इस आयत में लिखा है तहक़ीक हमने तुझको रफिंग बशर को रसूल को नबी को उससे कह रहे अल्लाह ताला कि हमने तुझको सात सेवन नंबर सात दिया सेवन नंबर दिया और दोराया वह मतलब बार बार रिपीट किया हुआ और क़ुरान अजीम दिया पढ़ाई अजीम दी और ये सात नंबर अब आप ये देखिए सिर्फ सात नंबर लिखा हुआ है सात दिया तुझको सात दिया और कुरान अजीम दिया तो अब हम ये देखिए सात है क्या सात नंबर जो है कुरान मजीद में एक तो ये समझा दूँ मैं आपको कि कुरान जो है वो मैथमेटिकली बात बता रहा हूँ कि मतलब ऐसा है कि कुरान जो है बहुत तरीक़े से बैलेंस है नंबर से नंबर से एटीन नाइन एटीन नंबर है फिर वो अगर दुनिया ती दफ़ा आएगा तो आखिर ती दफ़ा आएगा मुनाफिक काफ़िर आएगा तो शुक्र करना है, जन्नत दो तो तीस ती, और वो अरबी के वर्ड से वो बैलेंसिंग करते हैं कुरान बड़ा बैलेंस है नंबर से खैर मैं तो ये बताना चाहता इस नंबर सात का भी जिक्र है कुरान में तो इस सात को हम देखेंगे ये कि मैं ये बता रहा हूँ ये सात नंबर सात आसमानों के लिए सात दफा आया फिर रिपीट करूँ सेवन नंबर सेवन स्काइज़ के लिए सेवन टाइम्स आया जब कुरान जिक्र करता है सात आसमानों का पूरे कुरान में तो वो सात दफा आया है सेवन टाइम्स तो एक तो ये पता है कि सात नंबर जो अल्लाह कह रहा है कुरान मजीद में सात और दोहराए हुए तो सात नंबर्स जो हैं सेवन नंबर जो है वो सात आसमानों सेवन स्काइज़ के साथ आए सात आसमानों के साथ आए ये आपको कुछ बात समझ में आ गई ना मैंने क्या बोला अच्छा अब देखिए मैं आयती रेफरेंस दे रहा हूँ आयत का उसमें आप नोट करें अल कैफ एटीन की ट्वेंटी टू इसमें साब कैफ़ के बारे में जिक्र आता है वो कहते हैं सात थे और आठवां उनका कुत्ता था तो नंबर सात फिर आया दोबारा हम नंबर की बात कर रहे हैं ये सात कहाँ का आया कुरान में तो सात असाब कैफ के वो थे असाबी थे और आठवां उनका कुत्ता था तो ये सेवन नंबर फिर आ गया तो अब आप आयते काउंट कर दे दो आयते हो गई इसमें सेवन नंबर आया दो आयत हो गई उसमें सेवन नंबर आया ठीक है फिर अलबक्र टू की टू सिक्सटी वन अल्लाह की राह में जो सत्रह देते हैं उसके इजाफा मिसाल आए सात बालियाँ सात बालियाँ हैं वो हर बाली में सौदा है ये मैं पूरी पूरी आती है भाई ये बताने के लिए थर्ड आयत में फिर सात नंबर आए सात बालियों के साथ सात बालियों के साथ सात नंबर फिर आ गया ये तीसरी आयत हो गई आयत तीसरी हो गई याद रखिएगा अलहाका सिक्सटी नाइन सेवन अल्लाह ने उन पर सात रातें और आठ दिन का जब मुसलत रखा फिर सात आ गया ये चौथी आयत है भाई यहाँ मैं एक छोटी सी बात बताना चाहता हूँ कि सात रातें और आठ दिन उनको आज़ाद मुसलत किया यहां पर ये यह बताइए सबसे ज्यादा कौन ट्रैवलिंग करता है बाहर तो हाँ आपसे आप पूछता हूं आप हाँ वेरी गुड एक ऐसा आदमी हो तो अगर मैं सात दिन की बुकिंग कराऊंगा मैं कहूँगा मैं एक हफ्ते की बुकिंग कराऊंगा तो सात रातें होंगी आठवां दिन होगा समझ में आया आपको तो ये भी देखिए अल्लाह ने कैसे क्लियर किया कि सात क्या मुझे एक हफ्ते की बुकिंग करानी साहब तो वो आपको सात रातें रखेंगे आठवें दिन बाहर निकाल देंगे तो यहाँ भी लिख के आजाब जो आया वो सात रातें आई आठवा दिन और आठ तो ये भी एक ऐसी नहीं है दे दिया सात और आठ बाकायदा कैलकुलेशन दिया इंसान क्योंकि ट्रैवल करता है जब उसको पता है कि सात दिन और आठवां जो है उस पर दिन हो तो सात रातें गुजारते हैं आप कई होटल में ये बताना चाहते हैं अच्छा ये कितनी कौन सी आयत होगी चौथी आयत जिसमें सात नंबर आया फिर हिजर की फिफ्टीन सूरत उस हिजर और फोर्टी फोर आयत यहां बता रहे ताला सात दरवाजे हैं जहन्नुम के हम ये जहन्नुम यानी सात दरवाजे जहन्नुम के ये कौन सी आयत होगी पांचवी अब आया अल बकरा की टू की वन इसमें सिक्स इसमें कि जो लोग हज पे जाते हैं और वहाँ जिब, जिबा करना जिबा करने के लिए उन्हें बकरी या कोई ऐसी चीज ना मिले तो तीन दिन के रोजे वहाँ रखेंगे वो और सात रोजे अपने अपने मुल्क में या अपने इलाके में जा कर रखेंगे तो ये सात नंबर फिर आ गया हम सिर्फ सात नंबर को डिस्कस कर रहे हैं और आयत आयत में क्या लिखा है? हम डिस्कस ही कर रहे हैं हम ये देख रहे हैं ये फिर सात नंबर आ गया तब तो कितने हो गए सात फातेह में सात सूतें आयते नहीं हैं तो <laughs> ये ये तो मुझे बताना ये था कि छ जगह सात का डिजिट छ जगह आया सात का डिजिट सातवा जो है ना हमने बनाई हुई है सूर फातह को मुरवज़ा मुसलमानों ने कि वो हर नमाज में पढ़ी जाती है दोहराई भी जाती है तो उसका वो सात हो जाएगी समझ समझना उसकी बेस पर हमने ये सात क्योंकि ये सिर्फ हम ये नहीं कह सकते कि सिर्फ वही सात है कुरान नंबर सेवन को बात कर रहा है तो हम ये कह सकते हैं सूर फातह जो है वो क्योंकि हर सूतों की नंबर्स अलग अलग हैं और उनकी कैलकुलेशन भी अलग है लेकिन सूर्य फातह वाही सूरत है जो हर नमाज में दोहराई जाती है तो मुरवज़ा ये समझते हैं कि ये सात आयते भी सात नंबर है इस तरह सात हो जाती हैं समझ गए आप अब क्या हुआ ये तो कुरान मजीद के अंदर वाजी लिखे में सात नंबर और सात अब दुनिया में सात से इनकलकेशन क्या क्या हुआ है वर्ल्ड में उसमें काबे के हम सात चक्कर लगाते हैं अब ये सात वहाँ लिखा हुआ नहीं है चक्कर लगाने का लेकिन अल्लाह ताला ने इस सुन्नत है अल्लाह की वहाँ सात ही चक्कर लगा रहे हैं तो आपका एक तवाफ़ होता है एक मतलब समझा जाता है समझ आप तो सात चक्कर लगाते हैं काबे के वो भी सात हैं सफर मरवा में भी हम साथ सही करते हैं वो भी साथ है और हज के रुकन के जुमरात में हर सुतून को सात कंकरियाँ मारते हैं वो भी साथ है ये जो ये जो है तो रेनबो देखा आपने रेनबो हो जाता है वो भी साथ हैं हफ्ते में भी सात दिन हैं और जो चांद के जो फेज और मून है वो भी साथ हैं और ये जो म्यूजिक होती है म्यूजिक इसके भी सात नोट्स हैं सात सुर कहते हैं सुर और जो ये हिंदू मज़हब में एक होता है और एक आदमी का और होता है तो उसके साथ एक और बोलते हैं ए यू आर ए और वो भी सात हैं और उस पहले और से सात ऊपर नीचे हैं और जब सात तक पहुँचें तो निर्वाण हो जाएगा निर्वाण अल्लाह तथा मिल गया जाके ये मतलब वो भी सात हैं ये कहना चाह रहा हूँ फिर हमारी सेवन सर्विकल वर्टेब्रेन वर्टे वर्टे इन मैम ये जो पीठ की वो होते हैं ना इंसान में जराफ में वेल में गुरल में वो भी सात हैं अब ऐसे आदमी जो दुनिया में करना चाहे ढूंढता रहा सात क्या क्या है हमने तो बता दिया कुरान में सात दफ़ा आयतें आई हैं छः आयतें ऐसी हैं जो सात नंबर को डिफाइन करती है तो अल्टीमेटली रिजल्ट क्या हुआ सात आसमान सात दफ़ा कुरान में आया एक बात छः आयतों में सात का नंबर डिजिट है छः और सात सात डिजिट आता है सातवीं जो है सूर्य फात्या क्योंकि हमारी पढ़ी जाती है सूर फातिहा हर सलाह के अंदर और वो एक दुआ के तौर पर तो वो सेवन आयात है से उसमें उसमें अंदर जो बिस्मिल्लाह है ना वो पहली आयत है बाकी सूरतों में वो आयत ऊपर लिखी हुई होती है तो सूर फाते की जो आयत है वो बिस्मिल्लाह जो पहली आयत है उसके पॉइंट जो सात आयते हैं सूर फातह में ये सात